वितरण है नहीं। और तो फिर आप करते क्या? 6-7 सौ उर्वरक का सर नगद वितरण कुछ हुआ। काम दे रखा है कि नहीं? IGRS में क्या लिखा है? IGRS में पूरा। तो दिन भर करते क्या उसका? अभी तो सर आवास में बैठे हैं। इन लोगों का यूज कीजिए भाई, दिन का बाद अपना कोई बहुत काम नहीं है, लोग यूज बढ़ाइए लोग। अच्छा